हेलो फ्रेंड, आज मैं करने वाला हूँ Realme BudsQ का अनबॉक्सिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। ये रहा केस के साथ BudsQ। चलिए अब देखते हैं इसके साथ क्या क्या दिया है। यह है ईयर टिप्स जिसमें लार्ज, मीडियम, स्मॉल मिले। उसके बाद इसमें से निकल के आता है सेफ्टी इंफॉर्मेशन बुक और एक वारंटी कार्ड। एक उसमें केवल जब आप केस को चार्ज में लगाते हैं तो रेड एलईडी इंडिकेटर जलेगा। जब ये फुल चार्ज केस हो जाएगा तो ये ग्रीन हो जाएगा। चलिए अब इसको मोबाइल से कनेक्ट करके देखा जाए। सबसे पहले मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन करेंगे, उसके बाद BudsQ को केस से बाहर निकालेंगे। उसके बाद फिर हम स्कैन करेंगे। थोड़ा देर स्कैन करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे BudsQ लिख कर आ गया है। बस सिंपल सा इस पर टैप करेंगे और कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्ट लिखा हुआ आ गया है BudsQ का नाम से। दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो नए अपडेट के लिए। इसी प्रकार के नए वीडियो लाते रहो।